एक लड़का बहुत भूखा होता है। वह नदी के किनारे जाता है और केकड़े को पकड़ने लगता है और इकट्ठा करके रख लेता है। फिर वह जाता है, मछलियों को पकड़कर इकट्ठा कर लेता है और फिर केकड़े के हाथ पैर तोड़कर बनाने के लिए तैयार कर लेता है और बाद मछलियों को भी फाड़कर उनके अंदर से सारा मौल बाहर निकाल देता है। फिर वह केकड़े और मछली को ढूंढकर रख लेता है और आग जलने लगता है। जब तक वह आग जल रहा है तब तक आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, वह मच्छी को पकता है और उस पर मसाला लगाता है ताकि वह और स्वादिष्ट बन सके और वह मजे से खाता है। बन जाने के बाद